ए भैया वो पिंदर बाबू का घर कौन है? कोने है ओकर घर? सुनलिए बेटा भेलैया। ना देखले छी नहीं देखने छी ना देखने छ ए काकी। ए वो पिंदर बाबू का घर कोने छै? कने बताना देबे बेटा भेल छ ओकरा? हमरा का भाट बखोड़ा छियै त ओकरा से बोधैया ना लेबै। अरे चल रे बउआ तोरा सबका चल कर घर। चल चल ना बकरी चरौदा के बेटा मुंह बोका के बेटा रे तो तू बोल रे। चल ना हम अरे चल ना। अरे बकरी देखै छै बहु छै रे बकरी चरौदा के बेटा देख न ले एकटा बकरियो छीट लेबै। चल ना छीट अरे बहुत कमा के रखले छै ओकर बुढ़बा काना सुनै छै बड़ा चोट से आदमी बोलै छलैया। बकरी कते कते रखने छै? ए बाप रे बाप एकोटा बकरी देते त खानदाने भर देते घर के। आ तो चल ना मांग ले। चल। आ कान ओकर बुढ़वा सुनै छै बड़ा चोट है। चौंठ है तो सब चीज निकाल लेबे चौंठ दे त। हां से तो बहुत दिन में पोता भेलै ह। रे हे बं है के पोता ऐसे काहे करै छै? आके बैठबे देखबे चल, आके बैठ देह पर फान के गिरबे। रे बं है के पोता कहाँ है हो वो पिंदर मालिक? अरे हमनी के पमरिया लोग सब है बुझलो। आ मालूम हमनी के हो गए जब बबुआ भइल ह लेकिन हमरा आबे में लेट हो गेल। हे बाबू कहाँ चले मलकान? ए ओ पिंदर बाबू कान मिले छ। अरे हम ए मलकान हमरा सबके भाट बखौती आई सुनलियो पिंदर बाबू के बेटा भेलैया। एहे खातिर ओ पिंदर बाबू के आंगन में पहुंच गेलिए लोगों सब बता देलकै। जाके मालिक के कह दियो पिंदर बाबू के जो भाट बखवा गेल छै बधैया मांगे खातिर जल्दी उठा के बोलाओ। सुतल है कि बैठल है? आ बचवा के ओहो ले ले आओ। हमर बच्चा कथि करबै? आ गोदी में लेके खेलेबै गाना गौबै। हम जाय छी जाओ लेके कहाँ भाग देबै? तोरा बेटा के लेके कहाँ जेबै? कतऽ छियै जाओ? रे हे बकरी चरौना के बेटा। अरे बकरी बड़ी तगड़ा है बुझली। एकटा बकरी ते लेबे ना करबे एकटा नहीं तो। आ मालकिनियो बड़ा धनी घर के बेटी है ओकरो चानी सोना से भरल छै सब कुछ लेबै। रे बकरी चरौना दोगला खौका के बेटा। हां मालिक प्रणाम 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 कथी भेले? अरे अथी वाला उठ छै है जी। सुना में एले जे मालिक के बेटा भेलै। हां हां उ त भेल। बचबो के कने निकालियौ न मालिक। हां छै भीतर में बच्चा सुतल छै लेकिन हम ओनी सुतले छी। बच्चा सुतल छै। आ उठा के ले ले आओ। आ एक दूटा अथी सुना दह तकर बाद भेट जेते देख सना और देबै। अब भैया मांगने यो मालिक राजा लुटा तुरंत ठाक दे सब बढ़िया बढ़िया सुनाबो न कनी रिकॉर्ड करबै। आ बच्चा के नानियो और पठा देबै न नानियो और पठा देबै न। लाओ हम कर दै छी। हां करो वीडियो करो चलो बना हे राजा लुटावे धन सन महारानी लुटावे धनुदाई बाधैया मांगने हाय बाधैया मांगने हाय। हे मालिक हां द्वार पर बड़का बड़का बागर बकरी के बच्चा है एकटा पाठी ओइ में से दे दी हो मालिक। हे उ नहीं होता है उ हमर नहरा सन न छिए तू जे बाबा से मांग हो ना। हे बकरिया कहै छै एकटा पाठी दे देते त गाव न तोरा हेते न मिला बड़ा सुंदर छै बकरी। हेते आ बकरिया लेबै गे मालकिन बकरिया लेबै गे बकरिया लेबै गे मालकिन बकरिया लेबै गे। अनाक के बेसरिया हमहू लाइए लेबै गे हे हां नाक के बेसरिया ना लेबै लेबै ना। अब पैर के पायलिया हम के गए छी जल्दी देखो। हे पैर के पायलिया हम लाइए लेबै रे। लाइए लेबै। आ तनी बच्चा के ले आबा। जन जन बुआ के सुतले बच्चा के साथ गाड़ी कर दे त नहीं करे छै नहीं जो नहीं कुछ घर में खेलेबै ओकरा गाय जोगी ना होय नहीं छै। लेके थोड़ी भागते कोई। हे बाबू घर घर में हमरा सब मंगाई करे छियै कितना सोना चांदी लोग दान करे छै। अच्छा सुनावा हां चलो शुरू कर। सेना के बेसरिया हम लाइए लेबै गे। अरे बाप रे बाप रे हे देख बच्चा कितना सुंदर छै कृष्ण भगवान के जैसे घुंघरू बाल छै। अब ये नहीं नहीं जता दियो ना हे अरे दियो हम नहीं दै छी।
अरे भगवान ने वो नाच एक देवे लगे बोरा के लेबे बोरा के लेके दियो ना ए का काने छी रे ना कुछ कर देते हैं हां बुआ सुतल रहे ना ते द्वारा काने छी जा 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 नाच के बुआ रे जा के सरिया हम हो लाइए ले अरे बाप रे बाप ये मालिक ये बच्चा ना रही हो नहीं रहते लाव लाव अरे बाप रे अली बच्चा के पकड़ो तब वीडियो करवा कैमरा करब ले अले ए जो चल धान मांगा ना ए मालिक चावल दो पायल तो देबे करी मैं काइन ए मैं काइन काहे का खिसिया छे हो हां अरे बाप रे बाप कथी ला कहला अरे देखा जितना बीज हो खाता उतना एकदम पोता हो गए कुर्ती हो गए देखा साजा साड़ी ब्लाउज हैं कितना चावल 55 रुपया 55 रुपया तो कम हो गए मालिक पैसा हाँ, अखनी नहीं छे पैसा हाँ हाँ और पैसा दे के पड़ी मालिक ऐसा बोला मालिक गहना दीवर कहा दे आप कुछो नहीं छे आप भाग लही में संतोष कर काला के सिकरी मालिकिन लही है ले पैना काला के सिकरी लही है ले पैना है नाक के बेसरिया मालिकिन लही है ले पैना नाक के बेसरिया हम कालवा के सिकरी हम लही है ले पैरे अरे अन्ना के बेसरिया हम चिटिए ले बैरे अन्ना के बेसरिया हम चिटिए ले हमर कहना यो आयो आयो आशीर्वाद देबे अहाँ के पोता जुग जुग जीते जोन बुआ के लगे जाए ना जाओ ना बता सर दियो मेर कह दियो बहुत दयालु छै देखै छियै कर पुतो बड़ शांत छै ओइ जना से आके घर दे छोड़ी आप जे छे से तोरा सिकरियो भए गेल सिकरी भ गेलै मालिक हाँ। लेकिन मेल काई के देखै छियै पायल में पायल काला नहीं लेबे त नहीं लेबे पायल लइए के अरे आप कते लोग करे छे हो तो राती भइए गेल सीएम दैए देलक सिकरी दैए देलक आ बाबू के त एक बेर फोन लगबे जरा बिना छारा लेने हम हो बाबू नहीं है रे बइना बिना के हम हो बाबू नहीं है रे बइना बिना छारा के हम हो बाबू नहीं है रे बइना तेल वैसे पढ़ के केना देबो दैया जब तक हमरा पायल ना देबे तब तक हम तेल पढ़ के ना देबे आई हमरा ओते भए गेल आप चल जाने त बाबू के हम फोन करबे ओहो तोरा ले ले त तेहन आदमी छौ ले लेते त का हो जेते मालिक का है हमरा सब के अते लोग भी आदमी भेले हा हमरा सब के लोभ करे वाला जातिए छियै अब पैरो के पायल दीदी आइए दियो हेलो बाबू बैठना पंदरिया सब ये छे पर हैरान करे छे बहुते चीज देली तबो न जाय छे आब त ये मालिक का है कौन खबरदार सब से की बात छे अरे गे भाई के भैया बहुत खसे बुढ़वा की छै तो एक कनी देखो क्या भाई जे करे छे देखी अब भाट बखौना तोरा दुआर पे एला या मार दे खाई अरे तोरा सब 5 गो 7 गो याद छली सबको देखिए हमरा सब सब कैसे बच्चे का नहीं सब अरे तेल पड़ के मम्मी दे देल के बचवा दे जी देल काई के कनिया दे देल के काहे इतना हल्ला करे छै ककरा दुआ पे भाट बखौना गेलै आ ककरा ने इनाम मिललै ए घर का नहीं तोरा सब तोरा कने घर छौ देखी त केना बजै छै आ दरभंगा जिला हमरा सब के घर छै अरे हिना के ठोक सब आबै छी भाट बखो ठोक भेलै हमरा सब के मन बोलै छै कि तो पैती को बुआ के भीड़ लेन त यहां सब ए वोट देना है अरे बाप रे बाप बैठा बैठा बाबू शांति से बैठा ना नहीं रिसी अब कथी हेते काम घर में ना है छे बूढ़ा के मन मोह के आ बुढ़बो के सोह ले हां ठीक है मालिक ए अंगूठी देखे छै बूढ़ा सरकार के ए जे दे देते मालिक के एक चोखर भाट के तरफ से आल्हा सुना देबै मन खुश कर देबै सुनावा अल्लाह कबे छै तोरा सब हां मालिक ना मन खुश हेतै बुढ़वा
अरे सुन रहू चंडिका बक्सर वाली वो बड़े को पवन कुमार जा बखानु अल्लाह की मालिक यागम को दरबार। अरे जाको घरिया कन्या जनमी आ सोना मागो नाम पर गौसाना सार सोना माहो गेले भैया सब सखियन या काटिना सखियन की न बिता अरे मसा करी भैया सब आपस में करे मस्करी सब आपस में यन वाहन को बात जराए। क्या कुलहीन बात तुम्हारा क्या धनहीन हुए नरनाय 12 वर्ष की तू यलबेलिन अब तक शादी क्यों न कसनाय खेल बंद सखियन को हो गए मालिक आ निजा निजा घर के गो गेलई दबाई आ गिरा गए हो बेटी भैया सोना देवा बहुत निक अच्छा। अच्छा ले भेलो ना और कुछ चाहिए मालिक औंठी दे दे। अच्छा ले रे हे बकरी चलौना के बेटा ये बकरिया खोलने रे ना बकरिया ना वो सब लो ना मालिक बकरी काम नहीं करी ना ओए बने भेड़ ए मलका जुग जुग नाम रस्तो बेटा जुग जुग जी तो एकटा बकरी ल के का करबे के हां कमार के बेटी बकरी ने चे खसी चे मोह से ले चुगा देल कहिया ए कटके अच्छा कौन डॉक चकिया घर सब चीज दाइए तो अब ले ठीक बता है ठीक है ए मलका डॉक चकिया घर के बेटी छै कोनो रे बउआ हां घर चरवा के बेटी छै ना एकटा बकरी खातिर ऐसे करे छै हां चल बगला खौका के बेटा चल अरे ते डबल छोटका ले नहीं था ना मालिक लेबै त नाम हर लेबै की अच्छा ले ठीक से ले खुशी ना हां मालिक जय हमरा पोता का आशीर्वाद देलही ना जय जय का बागरे खुशी जाता की है सब भोजन भले सरकार अपने के दरबार में आनंद बुझिए से छो तरकारी ना चाहते पचले पलम पलार से देखियो उपिंदर बाबू का दरबार जय हो जय दल बदल नक्शा का खा के भेलो हक सा अच्छा अच्छा बुझलो ना मालिक अच्छा जैसे हमर पोता आनंद रहे आनंद भैया तेल पोड़ देलिए बकरिया तो गिरा दल रे बदल खसुआ के तो हम कथी करब रे तू लोग है बे तोरा से बियाह के त कपार जोड़ गेले वो त ये थई जल बा ऐसे करबे बकरी चरौना के बेटा कोनो करम के ना था घर में धिया पुता के देबे कोरा में तो उ उधर जेते चूल्ही ला आग तपई अब तपुआ के बेटा मोन धरा के छोड़ दे छै मालिक ये राती ने रह दे छै चैन से नहीं रह दे छै आ खा के मोगी का कमाई खा के देखे कितना मोटा हो गया छै धोखना हो गया गला फुलबा आ मुंह से ले चुबा दैया हमरा अच्छा ले साम ले जाई ना जा उ सब रखा ना रख दे रख दे बैग में रख ले हमरा मुंह में धर ले और मुंहे पर काटना तो ये खाई था रे मुन साहब के ये खाई था हम मोगी का मार खा के जिए छै आ हमरे कमैया खाई छै रे बंगाल के पोता अच्छा चल घर में लाए का मालिक बस बुआ बड़ी आनंद से मालिक बहुत खुशी होके मालिक के दरबार से ये भाट बख हो जाए छे मालिक कने कमी यहे रह गेलै दुल्हिन के पैर में एकटा पायल से दे दे पायजल का नाम न लियो हमरो पुतौ बसतै ओकरो देबै मालिक के बल धतुआ के कमबै के लुइर छै आ बहुते दल बहुत दर तू आंख देखने छ कहियो अच्छा ले तू मांग रे बउआ आज दबा धुदका के खा ले मुंह में रे फरना से खोचार दबो रे तो मांगो ना कत दे सर ए तू एकरा समझा ने बहुत का समझे मालिक का समझे अरे अब ना दी है पायल तो बुढ़वा के मुँह में रगड़ देब हम छोड़ब ना साइड से बैठा ना साइड से हम मालिक कथी का लाज हेतै भाट बखो के लाज कमा के नहीं खेबै त कहना है तो पायल देखबे रहे थे हम के कोनो चीज अब भा गेलै ना पायल लेलकै ओहो लेलकै खसियो लेलकै अपन पायजल ध्यान तो है ना हल्ला उठबे दे सब कोनो हेरासर के बेटी छियो एक तो छागर खोल लेल छागर कोन 10 लाख के रुपया के छ तोहर छागर रे दे दे बकरी के खोल
दे दे नहीं दे दान लेबे दान के दे दे। तेल पढ़ दे चो जुग जुग बेटा जीतो बीएससी दे दे, पास फेर दे, कर फेर तो दे। कितना लेबे ये मौगी करके आनल छ कौन बोले फतुआ का बात करे क्या दंगा अरे दियो, दियो, बोलू ना। की बात है हमरे खा के जी भर धथना भ गेल छै कति मांगे आप कितना मांग पेट भरै छ तोरा पेट में भरे छै पेट में भरे छै मांगी दे तो अकरा से बियाह क के कपार जर गेले गेत जा का कहू कोनो लुइर नै छै कहाँ फुकै छी कहाँ क देबो अरे खोल दियो ना अब ना फुगे छो त झटकियो कना दे रहै छ हां टूट गेले त फेर काम बन फेर के छै हैं फेर बनबे दही के छो के कमी ना रहते सब भगवान के दुआ छै तेल पर दै छै कुर्सी दे दे तेल पर दै छै अजर बान्हू बजर बान्हू माइये धिये डाइन बान्हू बापे पुते ओझा बान्हू ओझा के ओझाइन बान्हू सबा धरती के बान्हू अपन काया सतगुरु के दाया झंझन काली झंझन केस खाली गेल बांग्लादेश का करे गेल रे मुर्गा खोका के बेटा का करे गेल अपन गुण संहार गेल दैनी गुण के मार गेल संहार के नैना जोगनी माता भगवती देखे रती जय जगदम्बा जय जगदीश मन न जाए दहदीश जय बुआ के लाभ नहीं मेरे लास्ट में बच्चा के ने तेल फोड़ देंगे लगा दियो बउआ के आनंद रहते नजर गुजर कट के रह एकोटा माई के अय्या मैया के काल कर शर्मा तेरा बेटा के ना लागते ला हम तेल लगाने के अपना ई हाथ सब बहुत पारंगत छे ई भविष्य में हमरा तोरा दरबार में आबि गेली बहुत आनंद छे द तेल लगा दे जो तोरा बच्चा के तेल बुझले ने भूत पिचास निकट न आवे बजरंग बली जब नाम धरावे ना से रोग हरे से पीड़ा जो सुमरे हनुमंत बलवीरा जय महावीर स्वामी जय बाबा बलवीर सात रेब लगाम हे मालिक सात रोज साथ रे हाँ जा आजा भेले भोजन थाली सब आनंद ले ठीक छे ठीक से मालिक ठीक से अच्छा पर साल फिर अभी हम ये भाई फिर होई वाला छै हाँ, छोटकी भगवान, पुरुष के। छोटकी ये के। भगवान करे बेटे होते अच्छा। फिर सानी सोना चांदी लेवे मालिक दान में कमी नहीं न भेले नहीं वाली मन गदगद हो ले ठीक छे ले चल चल बकरी खोलबे कि ना अब कते ला देबो हम चल बकरी ले ना चल ना मालिक ठीक छे मालिक जा मालिक अरे जा बकरी खोलना तो कदी मालिक मालिक करे ये बड़ी जासुआ ये काम करे नोच नाच के रख देबे हमरा बकरियोटा खोला ना जा मांगे ले बड़का मुंह लेका मांग ले छे अरे मांग के दरियो धानी के बना दे चल ना चल अरे कपड़ दरबा काला मांग के दे लूट लूट ला के दे मेरे सामने के ओठियो झीट ले जे बुढ़वा के चलो ना जल्दी से अरे जाय छियै रे ओकरा नीक से संभाल चल चल ऐसे करना चल बकरिया भागता तब चलो